हेलो दोस्तों, क्या आप भी अपने जियो फोन से कोई भी ब्लूटूथ डिवाइस कनेक्ट करना चाहते हैं या फिर दोस्तों आप कनेक्ट तो कर ले रहे हैं बट इससे कोई भी आवाज नहीं आ रहा है? तो बिल्कुल साइड की क्या आज की वीडियो सबसे आसान तरीका बताने वाला हूं जिससे दोस्तों आप जियो फोन से कोई भी ब्लूटूथ डिवाइस कनेक्ट कर सकते हैं और इससे आप अच्छे गाने भी या फिर इससे आवाज भी आएगा दोस्तों। तो वीडियो को लास्ट तक बने रहे दोस्तों। और एक बात दोस्तों, वीडियो को अभी तक लाइक नहीं तो वीडियो को एक लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना भी न भूलना दोस्तों। चलिए चलते हैं वीडियो को और कैसे कैसे क्या करना है सारा स्टेप जान लेते हैं। जैसा कि दोस्तों हम लोग आ चुके हैं मोबाइल के स्क्रीन पे, मैं जैसे स्टेप बताता हूँ सेम स्टेप आप भी फॉलो कीजिएगा। आपका भी दोस्तों जियो फोन से कोई भी नेक बैंड कनेक्ट हो जाएगा और इससे आप गाने भी सुन सकते हैं, मतलब कि दोस्तों इससे आवाज भी आएगा दोस्तों। तो वीडियो को लास्ट तक बन रहे दोस्तों। देखिए दोस्तों, आपको सिंपली क्या करना है कि बहुत सारे लोग को दोस्तों इसको सही तरीका नहीं आता कि आप जियो फोन से इसको कैसे कनेक्ट करते हैं। मैं आपको पहले वो सिखा देता हूँ और उसके बाद दोस्तों आवाज प्रॉब्लम कैसे दूर होगा वो भी आपको इस वीडियो में दिखा दूंगा दोस्तों। तो इसको सही तरीका क्या है दोस्तों कनेक्ट करने का कि जो भी आपका नेक बैंड है दोस्तों उसको पहले आपको ऑन कर लेना है दोस्तों। तो यहाँ पर देख सकते हैं मैंने अपना नेक बैंड यहाँ पर ऑन कर लिया है और यहाँ पर देख सकते हैं नेक बैंड यहाँ पर ऑन हो चुका है। और उसके बाद दोस्तों आपको सिंपली आपको जियो फोन में जाना है और जो भी आपका सेटिंग ऐप है दोस्तों इसको आपको ओपन कर लेना है दोस्तों। तो यहाँ देख सकते हैं मैंने जियो फोन में यहाँ पर सेटिंग ऐप यहाँ पर ओपन कर लिया है और जैसी सेटिंग ऐप आपका ओपन हो जाता है तो आपको नेटवर्क एंड जो कनेक्टिविटी का ऑप्शन है इसी पर आपको जाना है और आपको दोस्तों थोड़ा सा आपको नीचे जाना है। जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पर जो आपका ब्लूटूथ का ऑप्शन दिख रहा है इसी पर आपको जाना है दोस्तों और आपको सिंपली इसको ओके कर लेना है और आपको ब्लूटूथ को ऑन कर लेना है दोस्तों। यहाँ पर देख सकते हैं मेरा जो ब्लूटूथ है यहाँ पर ऑन हो चुका है और उसके बाद दोस्तों आपको थोड़ा सा आपको नीचे जाना है और जो लिखा है विजिबल टू ऑल इसको आपको ऑन कर लेना है दोस्तों। अगर आपके फोन में ऑफ है तो पहले इसको आप ऑन कर लीजिएगा दोस्तों। तो यहाँ पर देख सकते हैं मेरा विजिबल टू ऑन यहाँ पर हो चुका है। फिर दोस्तों आपको थोड़ा सा आपको नीचे जाना है और जैसे ही आप थोड़ा सा नीचे जाते हैं तो यहाँ पर लिखता है नियर बाय डिवाइसेस। तो सिंपली आपको नियर बाय डिवाइसेस पे आपको क्लिक कर देना है दोस्तों। और यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं मेरा नेटवर्क यहाँ पर सर्चिंग हो रहा है तो यहाँ पर कुछ सेकंड आपको वेट करना है। और यहाँ पर देख सकते हो मेरा जो नेक बैंड है यहाँ पर आ चुका है दोस्तों। मेरा दोस्तों मीबी का नेक बैंड है तो यहाँ पर मीबी कूलर क्लासिक आ चुका है। तो सिंपली आपका जो भी आपका नेक बैंड होगा वो यहाँ पर आपको शो कर जाएगा दोस्तों। अगर दोस्तों आपके फोन में यहाँ पर नेक बैंड यहाँ पर शो नहीं करता है तो यहाँ पर लिखता है री स्कैन। तो आपको सिंपली आपको री स्कैन पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर दोस्तों फिर से आपको कुछ सेकंड वेट करना है जब तक आपका जो नेक बैंड है यहाँ पर आपको आ जाता है दोस्तों। तो यहाँ पर देख सकते हैं मेरा दो नेक बैंड यहाँ पर आ चुका है। तो मेरा जो ये वाला जो नेक बैंड है ये मेरा मीबी वाला नेक बैंड है दोस्तों। तो इसमें मैं आपको सिलेक्ट कर लेता है दोस्तों। सिंपली आपको सिलेक्ट पे कर लीजिएगा तो ये नेक बैंड यहाँ पर कनेक्ट हो जाएगा दोस्तों। ये तो हो गया दोस्तों नेक बैंड कनेक्ट करने का सबसे आसान तरीका दोस्तों। यहाँ पर देख सकते हैं मेरा जो नेक बैंड है यहाँ पर कनेक्ट हो चुका है दोस्तों। यह तो बात हो गई दोस्तों नेक बैंड कनेक्ट की। अगर दोस्तों आपको आवाज़ नहीं आ रहा है, मतलब दोस्तों आपका नेक बैंड से कोई भी आवाज़ नहीं आ रहा है, तब दोस्तों आपको क्या करना है, आपको दोस्तों इसी में थोड़ा सा आपको नीचे जाना है। जैसे आप थोड़ा सा नीचे जाइएगा तो यहाँ पर लिखता है पेयर डिवाइसेस। तो सिंपली आपको पेयर डिवाइसेस पर आपको क्लिक कर देना है दोस्तों। जैसे आप पेयर डिवाइसेस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ देख सकते हैं लिखता है मीवी कूलर क्लास यहाँ पर कनेक्ट हो चुका है और आपको सिंपली यहाँ पर जो फॉरगेट का ऑप्शन दिखता है आपको एक बार आपको फॉरगेट कर लेना दोस्तों। और जैसे इसको फॉरगेट पे क्लिक करते हैं और आपको फिर से आपको फॉरगेट कर देना दोस्तों। यहाँ पर देख सकते हैं मेरा कोई भी डिवाइस यहाँ पर पेयर नहीं है और आपको फिर से दोस्तों आपको नियर बाय डिवाइसेस में जाना है और आपको फिर से दोस्तों इसको कनेक्ट करना होगा दोस्तों। तभी जो आपका साउंड का जो प्रॉब्लम है यहाँ पर आपको सॉल्व होगा दोस्तों। तो मैं यहाँ पर फिर से यहाँ पर कनेक्ट कर लेता हूँ। जैसा कि देख सकते हैं यहाँ पर पेयरिंग में लग चुका है और आपको कुछ सेकंड आपको वेट करना है। और यहाँ देख सकते हैं मेरा जो नेक बैंड है यहाँ पर फिर से कनेक्ट हो चुका है दोस्तों। अगर दोस्तों आप भी इस स्टेप को फॉलो करते हैं तो आपका जो भी आपका साउंड प्रॉब्लम आ रहा है यहाँ पर आपका दूर हो जाएगा दोस्तों। तो बस दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना है दोस्तों। वीडियो को थोड़ा हेल्प लगा तो एक लाइक जरूर करना और अभी तक चैनल को सब्सक्राइब तो फटाफट नीचे क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब करना भी न भूलना। चल मिलते कॉन्टेस्ट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।